आप लोग का स्वागत है एक नई वीडियो में। यह मेरे पास होंडा कंपनी का SP125 FI वाली बाइक का अभी जो कस्टमर का कहना है 11,000 किलोमीटर चला हुआ है। लगभग 2 या 3 ईयर हुआ होगा बाइक का। 2-3 ईयर में 11,000 किलोमीटर ड्राइव किया है। 10 से 11 बोल्डेसर रिप्लेस कर लिया। आप लोग थोड़ा सुन के शौक होइएगा। 11,000 किलोमीटर जाते जाते 10 से 11 बोल्डेसर रिप्लेस कर दिया। और बाइक में ऐसा क्या है जो बार बार बोल्डेसर इसका खराब हो रहा है। अभी फ्रंट से फुल एसेंबल हमने बाइक को ओपन किए हैं। और उसके साथ साथ बात कर लें तो आफ्टर मार्केट में जो बोल्डेसर डलवाता है तो वहां पे 200-250 रुपया लेता था। और बोल्डेसर सबसे पहले डुप्लीकेट डाल देता था। तो भाई कभी भी आप लोग के पास होंडा का बाइक है, हीरो का है, कम से कम स्टीयरिंग कॉइन किट जिसको हम लोग हैंडल बोल्डेसर बोलते हैं, ये आप जेन्युइन पार्ट का यूज कीजिए। साथ ही लोकल पार्ट का यूज कीजिएगा। इससे आपके बाइक का कहीं ना कहीं बोल्डेसर जहां से फिट करते हैं वो पार्ट भी आपका खराब होगा। चेचिस जो है ना, चेचिस भी आपको कटेगा, क्योंकि जितना फिनिशिंग जेन्युइन का रहता है उतना आफ्टर मार्केट वाले का फिनिशिंग नहीं आता है। बट आफ्टर मार्केट में भी कुछ ऐसे कंपनी है जिसका सर्विस काफी अच्छा है, जो बहुत ऐसे कंपनी है जिसका सर्विस काफी अच्छा नहीं रहता है। तो अभी हम यहाँ पे देखिए हैंडल को तो ओपन किया और हैंडल में अजीब सा चीज मुझे एक देखने को मिला। इधर देखिए, ये चेचिस है बाइक का और चेचिस के अंदर हैंडल बोल्डेसर ऊपर वाले फिट है। और ये देखिए यहाँ पे, और आप लोग गौर से देखिए यहाँ पे भाई, ये देखिए बॉडी के अंदर ही हैंडल बोल्डेसर मूव कर रहे। देखिए इस तरह से है। बॉडी के अंदर जब बोल्डेसर में फ्री प्ले रहेगा इतना ज्यादा, तो कभी नहीं बोल्डेसर का लाइफ अच्छा देखूं, क्योंकि हैंडल जर्किन में जाता है खट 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 का साउंड आज तक कभी रिमूव नहीं हुआ। 2-3 सर्विस के बाद बाइक अचानक एक बार एक्सीडेंट हो गया था थोड़ा बहुत गड्ढा में जाने के बाद। और उसी के बाद जो हैंडल का बोल्डेसर में प्रॉब्लम आया, जो कस्टमर का कहना है, वो प्रॉब्लम आज तक सॉर्ट आउट नहीं हुआ। बोल्ड मैकेनिक के पास जाता है, बोल्डेसर डाल देता है नया, बोलता है प्रॉब्लम सोल्व हो गया। कुछ देर सही रहता है, उसके बाद जैसे ये बॉडी ने फिर से फ्लिप प्ले आता है, जैसे बॉडी के अंदर ये फ्री प्ले हो गया, फिर प्रॉब्लम सेम आना स्टार्ट हो जाता है। क्योंकि देखिए गोली यहाँ पे मूव करने की वजह बोल्डेसर ही यहाँ पे मूव होने लगता है। देखिए वेल्डिंग करवा के इसको गैप जो थोड़ा कम करना पड़ेगा, तो ऐसा कुछ नहीं करना पड़ेगा। अगर आप लोग भी हैंडल बोल्डेसर से परेशान है, चेचिस के अंदर ये वाला जो बोल्डेसर है ना, उसको आप एक मरतबा जरूर से चेकअप करें। नीचे वाले बोल्डेसर अगर ढीला है तो नीचे को टाइट कीजिए, ऊपर वाला ढीला है तो ऊपर को टाइट कीजिए। थोड़ा बहुत ढीला है तो चारों तरफ से इसको दबाव डाल देंगे तो टाइट हो जाएगा, लेकिन इसमें ज्यादा ढीला है तो अभी इसको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा चादरा एंड जुगाड़ डाल के इसको थोड़ा टाइट करना पड़ेगा। क्योंकि अभी भी इस बाइक में बोल्डेसर जो लगा डुप्लीकेट ही लगा है। तो अभी इसके अंदर हम हीरो का जेन्युइन पार्ट इंस्टॉल करेंगे और साथ ही बोल्डेसर को अच्छा से टाइट करेंगे। अभी हम क्या करेंगे, इस बोल्डेसर को बाहर निकाल लेते हैं। देखिए बोल्डेसर तो खराब ही हो गया। देखिए भाई लोकल बोल्डेसर का यूज किया और देख रहे हैं यहाँ पे प्रॉपर ये बोल्डेसर मूव करते करते यहाँ से घिस गया। एक चादरा ले लिया हमने, इसको आहिस्ते आहिस्ते थोड़ा थोड़ा कटिंग कर लेना इस तरह। देखिए भाई, देखिए जो भी हम आपको वीडियो शूट करना है प्रॉपर जुगाड़ टेक्नोलॉजी बतला रहे हैं कि कम पैसा में प्रॉपर अच्छा से कैसे रिपेयरिंग किया जाएगा। कुछ इस तरह से हमने बेंड करके इसके अंदर फिटिंग कर दी, नहीं कि एक ही तरफ, क्योंकि तब उसके बाद ही बोल्डेसर हमारा जो है वो बीच सेंटर में रहेगा। फिर से हम दूसरा टुकड़ा इसको कटिंग करते हैं। परफेक्ट सेटिंग। अब ये है मेरे पास हीरो का जेन्युइन बोल्डेसर। आप चाहे तो हीरो का भी बोल्डेसर डाल सकते हैं, या नहीं तो आप चाहे तो होंडा का भी डाल सकते हैं। बट हीरो का बोल्डेसर सेम है। होंडा में नेट के अंदर गोली नहीं रहता है, हीरो में नेट के अंदर गोली रहता है। और अभी का जो प्राइस है 2025 का, वो है 420 रुपया आ गया। पहले 410 था, अभी 420 प्राइस आ गया यहाँ पे। आपको एक ग्रीस का पाउच मिल रहा है। और ये गोली देखिए नेट में दिया है, जो कि हीरो में ही नेट में रहता है, होंडा में नेट में नहीं रहेगा, नॉर्मल रहेगा। उसके साथ टोटल 4 बोल्डेसर है। एक अपर यहाँ पे फिट होगा, उसके बाद एक ये टी में चला जाएगा, एक नीचे चेचिस में रहेगा, ये ऊपर से टी में रहेगा। ऐसे से रखें, हैमर लेकर के टाइट दबाव डालना, ताकि उसको बोल्डेसर को अच्छा से टाइट करके सेटिंग करना। अब हमारा बोल्डेसर जो है परफेक्ट वो टाइट हो गया। टाइट तो हो गया, लेकिन जो भी बढ़ा हुआ पार्ट है इसको आपको कुछ इस तरह से दबाव डालिएगा, ऐसे ऐसे कट जाएगा। ऊपर नीचे सभी बोल्डेसर को फटाफट से इंस्टॉल करते हैं। उसके जस्ट बाद हैंडल को फिटिंग करेंगे। उसको क्या करते हैं, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा ग्रीस डालते हैं। देखिए इसको आहिस्ते से यहाँ पे काम करना है, क्योंकि चादरा का थोड़ा बहुत कोर उभरा हुआ है, नहीं तो उंगली भी कट सकता है। नेट के अंदर गोली है, इसको कुछ इस तरह से रखना है यहाँ पे। देखिए ये वाले बोल्डेसर यहाँ पे टाइट होना चाहिए। इस सभी पार्ट को हमने यहाँ पे आहिस्ते आहिस्ते थोड़ा थोड़ा करके पिंच कर रखे हैं। सेटिंग करते हैं कुछ इस तरह से। उसके जस्ट बाद इस नट को यहाँ पे टाइट कर देंगे। तो गाइस देखिए हैंडल को हम परफेक्ट सेटिंग कर लिया। अब यहाँ पे देखिए बोल्ट को इतना टाइट किया कि हैंडल अभी जाम हो रहा है। थोड़ा इसको क्या करेंगे हम, ज़्यादा नहीं, थोड़ा ही ढीला कर देंगे बोल्ट को।
अब देखिए हैंडल हमारा परफेक्ट फ्री है एंड ना ही ढक है ना ही जाम हो रहा है। तो कभी भी भाई जो जेन्युइन बोल्ट रेसर का सर्विस है ना वो लोकल बोल्ट रेसर कभी दे ही नहीं सकता है। तो जेन्युइन पार्ट का सर्विस है वो लोकल पार्ट कभी नहीं दे सकता है। अगर आप लोग भी अपने बाइक के हैंडल से परेशान है तो जिस तरह से हम बतलाए उस तरह से सभी पार्ट को टेस्टिंग कीजिए एंड उसको रिप्लेस कीजिए, प्रॉब्लम 100% सॉर्ट आउट हो जाएगा। इसी तरह से और भी ढेर सारे नॉलेजेबल कंटेंट के लिए चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर।